हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल डेली हेल्थ रूटीन। और आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में और जानेंगे कि किस तरह से हम कुछ घरेलू नुस्खों के द्वारा अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज़ डोंट फॉरगेट टू प्रेस ऑन द बेल आइकन। सर्दियां शुरू होते ही हमको स्वास्थ्य से जुड़ी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिसमें कि खांसी सबसे आम बीमारी है। खांसी दो तरह की होती है, ड्राई कफ एंड वेट कफ। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में, जो कि ना केवल एक बीमारी है बल्कि कई तरह की गंभीर बीमारियां यानी कि सांस, फेफड़े या शरीर के किसी भी अंग से जुड़ी ये बीमारी का लक्षण हो सकता है। अगर आपको गले में दर्द है, गले में कुछ अटका सा लग रहा है, इसका मतलब आपको ड्राई कफ है। और इस तरह की खांसी को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। सूखी खांसी के कारण हैं वायरल इन्फेक्शन, फ्लू, सर्दी लगना, अस्थमा, टीबी या अगर आप बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं। इसके कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बात करते हैं। तो शहद सबसे ज़्यादा बेनिफिट देता है खांसी में। तो शहद में कुछ इस तरह के एंजाइम होते हैं जो कि आपको कफ से रिलीफ देता है। तो शहद का प्रयोग कीजिए खांसी में सिरम की तरह। इसके अलावा ठंडे पानी का बिल्कुल प्रयोग ना करें। पानी को अच्छी तरह से उबाल लें, उसमें नमक आप मिला के दिन में 2-3 बार इस पानी से गरारे कर सकते हैं या फिर इस पानी को पी सकते हैं। तो आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होएगा गले के दर्द से और खांसी से। इसके बाद काली मिर्च बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है सर्दी के लिए और खांसी के लिए। तो चाय बना के आप उसमें काली मिर्च डाल के सुबह सुबह उठ के पी सकते हैं या फिर काली मिर्च को पानी में डाल के आप डायरेक्टली पी सकते हैं। इसके अलावा तुलसी भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट खांसी से करती है। तुलसी के पत्तों को पीस लीजिए, उसका रस निकाल के उसमें अदरक और शहद मिला के आप पी सकते हैं। सिरम की तरह से यूज़ कीजिए तो आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होएगा। तुलसी, काली मिर्च और अदरक का पेस्ट बना के या उसकी चाय भी हम पी सकते हैं। अदरक को हम शहद और नींबू के साथ सिरप की तरह पी सकते हैं, जो खांसी में काफ़ी आराम देता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।